हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम सुरेश कुमार। आप देख रहे हैं सुरेश टेक युगम यूट्यूब चैनल। न्यू फ़ोन लॉन्च हुआ है, इनफ्लेक्स हॉट 40i फ़ोन है और नए फीचर आए हैं इसमें। डिस्प्ले इसमें जी 6.6 इंच और रैम इसमें जी 8 GB और स्टोरेज इसमें जी 256 GB। रियर कैमरा इसमें जी 50 MP और फ्रंट कैमरा इसमें जी 32 MP और बैटरी इसमें जी 5000 mAh बैटरी है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और इस वीडियो में नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।